साध संगत जे भाग वड्डे होण फिर बंदा दूरों चल के भी संगत विच आ जांदा है। भाग वड्डे होण शरीर की थकावट के बावजूद भी वह संगत विच आ जांदा है। भाग वड्डे होण संसार के काम कार झगड़े झमेलियां विचों वो वक्त कढ़ के समा कढ़ के साध संगत विच आके जुड़ जांदा है। और दूजे पासे साध संगत जे मनुख दी भाग लड़ी कमजोर होवे तां माफ़ करियो दूरों आउणा तां बहुत दूर दी गल है। गुरद्वारे दे नाल रहैशी कंध सांझी होवे तुसीं उठ के मत्था नहीं टेक सकदे, उहदी किरपा तों बगैर होए नहीं सकदा। भावें गुरद्वारे दे नाल कोई रहिंदा होवे, गुरुद्वारे दे नाल रहैशी कंध सांझी होवे तां वी साध संगत उठ के मत्था नहीं टेक सकदे जे भागां विच नहीं। बहुत सज्जण ने जिहड़े गुरुद्वारे दे आस पास रहिंदे ने, सारिआं नूं पुछ के वेखो तुसीं रोज़ मत्था टेकदे हो, भागां विच होएगा तां आउणगे। जे भाग लड़ी कमजोर है ਤਾਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਲੰਘ ਜਾਓਗੇ। ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੱਜਣ ਬਹੁਤ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਾ, ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇੰਨੇ ਨੂੰ ਦੂਜਾ ਸੱਜਣ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਕਾਹਲੀ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪੌੜੀਆਂ 'ਤੇ ਮਿਲ ਪਏ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਰੁਕ ਲੈਣਾ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ, ਆਪਾਂ ਬੈਠਣਾ ਸੀ, ਕੀਰਤਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਥਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਆਪਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਅਰਦਾਸ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਅੱਗੋਂ ਸੱਜਣ ਕਹਿੰਦਾ, ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਛੇਤੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਕਿਹਾ, ਚਲੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਸੱਜਣ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ ਰਹਿੰਦੀ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਕਥਾ ਵੀ ਸੁਣੀ, ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਹੋਈ, ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ, ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੀ ਦੇਗ ਵੀ ਲਈ। ਇੰਨੇ ਨੂੰ 40-45 ਮਿੰਟ ਬਤੀਤ ਹੋ ਗਏ। ਜਦੋਂ 40-45 ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਭੋਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਮੋੜ ਉੱਤੇ ਉਹ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਖੜਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ, ਕੰਮ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਇਹ ਰੁਕ ਗਏ, ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਪਈਆਂ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਸਮੇਂ ਦਾ ਵਕਤ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬਿਨਾਂ ਭਾਗਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਖਲੋ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਹਦੂਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਸਕਦੇ। ਇੱਥੇ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵਕਤ ਮਿਲਿਆ। ਆਓ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੀਏ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਰੀਰ ਕਰਕੇ ਜੁੜਨ ਦਾ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ, ਹੁਣ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਸੁਰਤ ਕਰਕੇ ਵੀ ਜੋੜ ਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅੱਜ ਸਰੀਰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆ ਗਏ ਇੱਥੇ। ਸਰੀਰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਵੇ, ਵਿਰਧ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਰੀਰ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅੰਗ ਪੈਰ ਲੱਤਾਂ ਚੱਲਣ ਤੋਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇਣ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ, ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਸਗੋਂ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣਗੇ ਮਾਈ ਨੂੰ, ਮਾਤਾ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇੱਥੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਕਥਾ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲਿਆਏਗਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਸਰੀਰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਚੱਲ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਸਰੀਰ ਚੱਲਦਾ ਉੱਨੀ ਦੇਰ ਦਾਤੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਕੇ ਜਪੀਏ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਕਿਹਾ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਬੁਢੇਪਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਬੁਢੇਪੇ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਵਧੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਵਧਣੀ ਵਧਣੀ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਬੁੱਢੇ ਕਦੇ ਨਾਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੰਤਰ ਸੁਰਤ ਗਿਆਨ। ਜੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸੁਰਤੀ ਦਾ ਗਿਆਨ ਅਤੇ ਸਰੀਰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ 80 ਸਾਲ 70 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਿਓ।
पातशाह कहते शुक्र करके जब लग जरा रोग नहीं आया, बुढ़ेपा रोग है ये नहीं आया तो शुकराना कर, क्योंकि बुढ़ेपे में जोड़े रोग ने ना सात संगत उसका इलाज ही नहीं है। डॉक्टर कह देंदे भी नहीं हुण जी शरीर का यो करके इस तरह हो रहा है, हुण एज का भी इफेक्ट पैंदा जी, वो कई बीमारियां तो एज इफेक्ट कह देंदे ने। इसलिए आपां शुकराना करिए जे शरीर विरद भी हो रहा है पर आपां तंदुरुस्त हां, रब का शुक्र करिए। हजूर कहिंदे जब लग जरा रोग नहीं आया, जरा मीनिंग बुढ़ापा, जब लग काल ग्रसी नहीं काया, जब लग विकल भई नहीं माणी, भज लै रे मन सारंग पाणी। इतों पहला कि बोलण तो आवाजार हो जाए उस रब का शुक्र करके जप सतनाम श्री वाहिगुरु। ईमानदारी सोचो सवेर तो अपन नींद तो उठे ना, लेट तो लेट कोई किन्ने बजे उठा होएगा, 6 बजे, लेट तो लेट 6 बजे तो लैके हुण तक घंटे गिण के वेख्यो तुहानू साध संगत घट्टो घट 15 घंटे 15 आवर हो गए ने उठे। 15 घंटिया विच ईमानदारी नाल याद करियो जबान ने रसना ने अजीबा जिहदे नाल बोल रहे किन्नी वार वाहिगुरु कहा, इहदे नाल सवेर तो गल्लां कीतियां आवाजां मारियां, आ कम कर लो आ कम कर लो, गल्लां करदे रहे, होर अपने अनेकां रिश्तेदारां नूं फोन कीते ने, जबान तो सैकड़े गल्लां कारोबार व्यापार बिजनेस दियां घर परिवार दियां कीतियां ने। ईमानदारी नाल सोचो जीबा नाल 15 घंटिया विच 15 वार भी किसी ने कहा वाहिगुरु वाहिगुरु सतनाम श्री वाहिगुरु, 15 घंटे हो गए जागया नूं सवेर। श्री गुरु अर्जन देव महाराज एक वचन कहिंदे ने, कहिंदे जीव वेखो किदां दी रब ने लाई है। इहदे नाल आपां बोलदे भी हाँ, इस जीबा नाल आपां स्वाद भी वेखदे हाँ, कोई चीज़ खानी हो बे तां जीव स्वाद दिंदे वी की स्वाद है भोजन विच, मिठा है खट्टा है नमकीन है। हजूर ने वचन कहे खाण वास्ते जीव कदे नहीं थकदी, कोई बंदा सवेर तो हुण तक किन्ना कुछ खाधा है कदे किसी ने कहा अज तक खा खा के ना जीवे थक गई, बहुत स्वादिष्ट भोजन खाधे, जीव नहीं थकदी, पेट भर जांदा पर जबान का रस नहीं मुकदा। जीबा फिर भी कहती होर खा ली है, बंदे नूं जबान दे इस स्वाद ने जीबा दे स्वाद ने रोगी किया होया। और साध संगत जितों डॉक्टर वरजद है वह बंदा होर ज़्यादा वो चीज़ खाता है। मेरा एक मित्र है वह शुगर का पेशेंट है और साध संगत उन्हूं डॉक्टर ने वरजिया होया वे मिठा घटाउणा है, अजे तुहाडी एज है तुसीं सैर करके पानी पी के ठीक कर सकते रोग, पर नाल दी नाल मिठे का परहेज रखना है। तो साध संगत वो सामने जिन्ना मिठा रखते हो खीर मिठी आ जाए कस्टर्ड आ जाए गुलाब जामुन आ जाए वो खाई जाता है, जे उन्हूं कहीए फिर वो गुस्सा करता है। मैं उन्होंने कहा भाई साहब तुहानूं बेवरजत है ना खाया करो मिठा, वो कहता भाई साहब जी मन का की करिए, मन बहुत करता है खाण नूं, जीव का की करिए सुआद दे रस ने। श्री गुरु अर्जन देव महाराज वचन कहिंदे बाणी अंदर कहिंदे जीबा खांदिआं रजदी नहीं, रोग तां लवा लैंदी है शरीर नूं पर जीबा खांदिआं रजदी नहीं। दूजी गल गल्लां करदिआं कदे किसी ने कहा जी बहुत बोले जीभ दुखण लग पई, सिर दुखण लग सकदा है, जीबा नाल बोलदिआं नहीं तां। पातशाह कहिंदे झगड़ा करदिआं वेखो फिर जीव नूं, आ जिहड़ी जुबान बोलती नहीं बहुत घट है, लोगों में बहुत मिठा बोलती है, लोगों बहरों बहुत परोस परोस के शब्द कही देने। श्री गुरु अर्जन देव महाराज कहते असली रूप वेखो जीव का, जदों किसी नाल झगड़ा कर दी उदों वेखियो ये किन्ना उच्चा बोलती है तो किन्ना माड़ा बोलती है जुबान। लड़न नू शेर, खाण नू तकड़ी, बोलन नू थकदी नहीं, पर एक अफसोस की गल है इनू वाहेगुरु कहण नू कह दिओ रब दा नाम जपना होवे फिर तो मौत पै जांदी है, फिर नहीं जीबा बोलदी, फिर कोई भागां वाला बोलदा है। हजूर कहिंदे हे जिहे वे ए जीबा
हे रस गए खाण नू तगड़ी है, हे जे बे हे रस गए मधुर प्रिया तो सत हतंग नाम जपन लगे मौत हो जाती है। परम वादंग अवरते थे शुद्ध शरण कहते नाम जपन लगे मौत पैंदी है, खाण नू तकड़ी है, बोलन नू तकड़ी है, लड़न नू शेर है, कदे सजीवां नाल जप लिया कर सतनाम श्री वाहिगुरु तेनू ए जीव जपन वास्ते दिती है। रब दा शुकराना कर, इस रसना नाल अठे पैर उहदा शुकर कर, उहने तेनू शरीर तंदुरुस्त दिता है। एक दिन वक्त आउंदा है जिन्हां पैरां लत्तां नाल साध संगत आपां हजारां लखां मील हुण तक तुर लिया है। हुण तां इलैक्ट्रॉनिक सिस्टम इदां दा है, मोबाइल विच इक ऐप है उहनू डाउनलोड कर लो, तुसी जेब च पा के तुरी जाओ, तुहानूं शाम तक उह दस देगा वी किन्ने किलोमीटर तुसी पैदल चले हो, भावें घर विच ही तुरदे फिरदे काम किया, इधर रूम च चले गए, उधर चले गए, किचन चले गए, शामां नूं मोबाइल कढ के वेख्यो, उह जे तुहाडे नाल नाल है तां साध संगत तों किलोमीटर मिल लैंदा वी, शामां तक इन्ने किलोमीटर तुसी पैदल चले हो, हजारां लखां मील हुण तक तुर लिया है। ये लत्तां पैर थकते नहीं, एक दिन वक्त ऐसा आउंदा है जिदन कोल पिया पानी का गिलास भी ए लगना है वे कोसा दूर पे है, उहदे वास्ते भी किसी नूं कहना पैणा है, धी पुत नूं, पुत्ता मैनूं पानी फड़ाई, आप नहीं चुक होना। अज आपां अपने पैरां नाल तुर रहे हैं, अज गुरु का शुकराना करके जपिए सतनाम श्री वाहिगुरु। पातशाह ने बचन कहे फरीदा जिनी निक्की जंगी है, जंगी है दर्थ लत्तां, थल टूंगर पवे ओम अज फरीद कुजड़ा सह को हाथी ओम। फिर ए लगना है वे कोल पिया पानी भी कोसा दूर है, उस तो पहला पहला जप लिया कर सतनाम श्री वाहिगुरु, तेनों बुढ़ेपे का रोग नहीं लगेगा। बुढ़ेपा आएगा जरूर पर तेनू बुढ़ेपा दुखी नहीं करेगा। उस तो पहला जप सतनाम श्री वाहिगुरु, रब का शुकराना कर। सात संगत 84 लाख जूना चो मानस देही है, जिन्हों रब ने उकत जोत लै सुरत परीख्या दिती है, सुरती दिती हुई है, तुसी चंगे माड़े की विचार कर सकते हो, चंगे माड़े थां ते जा सकते हो, विचार है तुहाडे कोल। और साध संगत 84 लाख जूना विचों एक सिर्फ मानस दे ही है जिन्हों रब ने रसोई दिती है, बाकी होर किसी का मैं दस दौ बई शेरां ने रसोई बनाई होवे, गिदड़ा बंदरां पंछियों की कोई रसोई है वे अपने चॉइस नाल बनाउंदे होण, एक मानस दे ही है जिन्हों रब ने चॉइस दिती है, तू जो खाने वो रसोई च बना सकदा भाई, होर किसी जून की कोई रसोई नहीं है, किते अग पकदी होवे, रसोई पकदी होवे, अपनी मर्जी नाल भोजन बना के खांदे होण, सिर्फ बंदा खांदा है। और पातशाह ने कहा कमाल दी गल, खादा होया भोजन तेरे शरीर विच पच जांदा है, इह सब तो वड्डी बख्शिश है जिहड़ी रब ने अंजन पंचन किरिया तेरे शरीर विच लीवर रख्या होया है, और रब दा शुकर करिया कर। जिन्हां नूं भोजन पचदा नहीं उन्हां नूं पुछो की बनदा है, जिन्हां दे लीवर किडनियां हिल गए ने उन्हां नूं पुछो की भावकदी है, तेनू तंदुरुस्ती दिती। इस पानी ते जिन तू करिया मट्टी काले दोहरा करिया, उकत जोत लै सुरत परिख्या, मात गर्भ में जिन तू रखिया, फिर तू की कर। जिन्हें तेनू तंदुरुस्ती दिती खादा भोजन पच जांदा, पहली गल तेरी चॉइस मुताबक रब ने रसोई दिती तू बना लैंदा, फिर खाण तो बाद पच जांदा, उस रब का शुकर करके जप सतनाम श्री वाहिगुरु। जिन्हां दा लीवर डिफेक्टेड है डॉक्टर कोलों हजारां लखां रुपए की दवाई लैंदे हो तां वी पचदा नहीं भोजन, ते सानू रब ने जिन्हों पहले तंदुरुस्त दिता जन्म तो, उन्हें बदले विच लिया नहीं अपने तो कुछ, जो तुसीं खांदे हो पच जांदा है। इसलिए पातशाह कहिंदे शगन लग्गिया तां फिर कह दिया कर सतनाम श्री वाहिगुरु। जे प्रसाद शक्ति अमृत खाहे तिस ठाकुर को रख मन माहे, इसलिए हजूर कहिंदे रखणहार जिन्हें तेनू रखे सुमार जना सगले छोड़ विचार मना, भाई मना तू सब संसार दे झगड़े छड़, जिन्हें तेनू शरीर ते तंदुरुस्ती दिती उन्हों जप ओदा शुकर करके किया कर सतनाम श्री
ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਿਮਲੇ ਜਾਓ ਨਾ, ਸੁਲਨ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕਾਸ਼ਰਮ ਬਣਿਆ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਥੱਲੇ, ਉੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਈ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਛੱਡੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਪਤਾ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਉਹ ਬੱਚੇ ਮੈਂਟਲੀ ਡਿਸੇਬਲ ਨੇ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਡਾਲਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ USA ਤੋਂ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ, ਉੱਥੇ ਬੱਚੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਆਸ਼ਰਮ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਮੈਂਟਲੀ ਡਿਸੇਬਲ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਰੀਰ 15 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, 20 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਦਿਮਾਗ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 4 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ, ਸਰੀਰ 15 ਸਾਲ ਦਾ, ਦਿਮਾਗ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ। 10 ਸਾਲ ਦਾ ਸਰੀਰ ਅਤੇ ਮੈਂਟਲੀ ਸਾਹ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕੋਈ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਉਸ ਗੈਪ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਹੋਰ ਕੰਮ ਸਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਠਣਾ ਬੈਠਣਾ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕਿਸੇ ਮੈਡੀਕਲ ਸਾਇੰਸ ਨਾਲ ਉਹ ਗੈਪ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਰੀਰ ਵੱਧ ਰਿਹਾ, ਦਿਮਾਗ ਵਿਕਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦਿਮਾਗ ਵਧਿਆ। ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਕਰ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸੁਰਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਸੁਰਤ ਸਹੀ ਹੈ, ਸੁਰਤ ਕਰਕੇ ਸੰਸਾਰ ਹੈ। ਰੱਬ ਸੁਰਤ ਖੋਲ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੈ? ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਸੱਜਣ ਨੇ, ਅਰਬਾਂ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਦੀ ਸੁਰਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਗੇਟ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪਾਉਣ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਸਾਹ ਸੰਗਤ ਉਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਡਰੈੱਸਾਂ ਉਹਦੇ 2-4-5 ਸੂਟ ਨੇ ਉਸ ਮਾਈ ਦੇ, ਉਹ ਕੱਪੜਿਆਂ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਾਗੇ ਦੀ ਕਢਾਈ ਕਰਕੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਕਿਤੇ ਗੇਟ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰਹਿ ਜਾਏ, ਮਾਈ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਚਲੀ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫੋਨ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਈ ਇੱਥੇ ਘੁੰਮ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੀ ਗੁਆਚ ਗਿਆ? ਜਿਹੜੀ ਮਾਈ ਨੇ ਘਰ ਬਣਾਇਆ, ਜਿਸ ਮਾਈ ਨੇ ਬੱਚੇ ਪਾਲੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ 5 ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦੇ ਕੇ ਪਾਲਿਆ, ਪੜ੍ਹਾਇਆ, ਵੱਡੇ ਕੀਤਾ, ਵਿਆਹਿਆ, ਅੱਜ ਉਹਦੀ ਸੁਰਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਸੰਸਾਰ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਸੁਰਤ ਦੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ, ਜੇ ਸੁਰਤ ਨਾ ਰਵੇ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੈ? ਇਸ ਲਈ ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ, ਜਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸੁਰਤੀ ਸਹੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਸੁਰਤੀ ਨਾਲ ਜਪ ਲਿਆ ਕਰ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੁਰਤ ਟਿਕਾ ਕੇ ਕਹੋ, ਰੱਖਣਹਾਰ ਸੁਮਾਰਜਨਾ ਸਗਲੇ ਛੋਟ ਵਿਚਾਰ ਮਨਾ। ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਕੇ ਜਪ ਭਾਈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਨੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਟਿਕਾ ਕੇ ਕਹੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਕੱਲ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਥਾ ਛੱਡੀ ਸੀ, ਬਾਬੇ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੀ ਨੂੰਹ ਤੋਂ, ਬੀਬੀ ਅਮਰੋ ਜੀ ਤੋਂ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਿਆ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਰਣੀ ਕਾਗਦ ਮਨ ਮਸਵਾਣੀ, ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਦੋਏ ਲੇਖ ਪਏ, ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਕਿਰਤ ਚਲਾਏ ਤਿਉਂ ਚੱਲੀਏ, ਤੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ ਅੰਤ ਹਰੇ, ਚਿਤ ਚੇਤ ਸਕੀ ਨਹੀਂ ਬਾਵਰਿਆ, ਹਰ ਵਿਸਰਤ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲਿਆ। ਨਾਮ ਵਿਸਰਿਆ, ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲ ਗਏ ਨੇ, ਹਰ ਵਿਸਰਤ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਆਵਾਜ਼ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਈ, ਸੁਰਤ ਟਿਕ ਗਈ। ਸੁਰਤ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸ਼ਬਦ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ ਵੀ ਅਸਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਸਰ ਸੁਰਤ ਉੱਤੇ ਹੈ, ਡੈਫੀਨੇਟ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਜਿਹਦਾ ਸੁਰਤ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ ਵੀ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾੜਾ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿ ਜਾਏ, ਜੇ ਮਨ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਏ ਫਿਰ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਕ੍ਰੋਧ ਝਲਕਦਾ, ਕਿਉਂ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਮਨ 'ਤੇ ਲੱਗਿਆ।
जे सुरती ते असर ना होवे शरीर ते भी असर नहीं होएगा। प्ले ग्राउंड विच खेडदे खिडारी दे एक पैर उत्ते चोट लग गई, उहदे गिट्टे तों उपर ब्लड चो रहा सी, उहदी सॉक्स भिज गई, जराब उत्ते ब्लड लग गया, वेखण वाले हैरान सन। खेडदे इह ब्लड चलण तों बाद भी चोट लगण तों बाद भी खिडारी खेड रहा है, वह बड़ी जोशो खरोश नाल खेड रहा सी। उहनूं किसी ने साइड तों कहा तेरे पैर उत्ते चोट लग गई है। जदों उहने गौर दे नाल अपना पैर वेख्या उहदी सॉक्स ते उहदे शू जिहड़ा सी उहदे उत्ते ब्लड लग्या होया सी। भावें खेडदे हुण ब्लड सुक चुका है, ब्लड निकलना बंद हो गया है, पर जदों उहने चोट लगी वेखी ब्लड वेख्या पैर ते, हुण उह खिडारी बह गया, उहदे पैर उत्ते पेन होण लग पई। उहने रैफरी नूं कहा मैं खेडण दे योग नहीं। उहनूं 5 मिंट बाद ग्राउंड तो बाहर कर दिता गया, नवा खिडारी लिया। जदों वह ग्राउंड तो बाहर होया उन्हें किसी ने पूछया जदों तेरे चोट लगी उदों दर्द नहीं होया, जदों तेरे पैर उत्ते चोट लगी है हुण तां ब्लड सुक गया, जख्म गहरा जरूर है, हुण ते तेरा पैर ये पहनया होया शो ते सॉक्स उहदे उत्ते ब्लड लग्या होया, जदों चोट लगी उदों दर्द नहीं होया, हुण दर्द हो रहा है। उन्हें कहा जदों मैं वेख्या उदों दर्द शुरू होया। इहदा मतलब जिहड़ी चीज़ का असर सुरत उत्ते हो जाए उहदा शरीर उत्ते भी हुंदा है, जे सुरती उत्ते असर नहीं तां शरीर उत्ते भी असर नहीं होएगा। ताइयों साध संगत जिन्हां दी सुरत जपजी साहिब जुड़ी सी उन्हां दे शरीर ते आरे भी चल गए, दर्द महसूस नहीं होया। उन्हां दी सुरत शब्द विच जुड़ी सी, सुरत बाणी विच है, शरीर कट्टिया जा रहा है तां वी गाउंदे ने करबत भला न करवट तेरी, लाग गले सुन बेनती मेरी, हो वारी मुख फेर प्यारे, करवट दे मौको काहे को मारे। जदों सुरत शब्द विच है शरीर ते जो हो रहा है उहदा असर नहीं होएगा। बाबा अमरदास साहिब दी सुरती ने शब्द सुनिया, जदों सुरत ने शब्द सुनिया के काया आरण मन विच लोहा, पंच अगन तित लाग रही, कोयले पाप पड़े तिस उपर, मन जलिया सन्नी चिंत भई, भया मनूर कंचन फिर होवे, जे गुर मिले तनेहा, एक नाम अमृत तो देवे तो नानक त्रिष्टस देहा। फिर अपनी नौ नूं हथ जोड़ के कहती है मैनू गुरु अंगद साहब दी चरण शरण विच ले जा। लोक लाज नहीं रखे, अज नौ अपने सहुरे नूं गुरु कोल लैके जा रही है। श्री गुरु अमरदास महाराज धन, बाबा अमरदास जी धन गुरु अंगद दे महाराज की चरण शरण में आ गए। पातशाह ने कहा फिर सेवा करो, जे गुरु नानक नूं मिलन आए हो फिर सेवा करो, जे कुड़म नूं मिलन आए हो तुहाडे सामने बैठे। नहीं महाराज, अज मैं कुड़म नूं मिल नहीं, अज मैं धन गुरु नानक साहब नूं मिलन आया। पातशाह ने कहा फिर सेवा करो। एक नहीं दो नहीं 12 साल बाबा अमरदास साहब ने सेवा की थी, पिछे मुड़ के नहीं वेख्या लोग की कह रहे हैं। ये धर्म का मार्ग इस तरह का है, जे तुसी पिछा वेखण लग जाओ ना लोग की कहणगे, फिर तुसी पिंडा जिहड़ा पंध तय नहीं कर सकते। ये वो मार्ग है जिथे नो लुकिंग बैक, अगह को त्रांग, पिछा फेर ना मोहड़ा, नानक सिज वेहां बहार, बौर ना हो वी जन्मड़ा। जे घर में सलाह करन लग जाओ मैं अमृत छकां के ना छकां, छक ही नहीं सकोंगे। बहुत बंदे ने तुहाडा तजर्बा रहना है, जिहड़े बंदे कहिंदे थोड़ा जिहा कम सूत हो जाए फिर मैं नितनेम पक्का शुरू करना, फिर मैं रोज़ गुरुद्वारे जाया करना, फिर मैं ना सिमरन शुरू कर। कोठी वड्डी बन जाए घर, एक कमरा आप महाराज का बनाने, उहदे च बह के सिमरन करने, उहदे च बह के सहज पाठ करने, उस कमरे च बह के नितनेम करने। माफ़ करियो, कोठी वड्डी भी बन जाए तुसी नितनेम नहीं कर सकते। जिन्हें छोटे घर विच वाहिगुरु जपना नहीं शुरू किया वह वड्डे च भी नहीं जप सकेगा, जिन्हें नितनेम सहज पाठ छोरे घर विच नहीं शुरू किया वह वड्डे घर विच भी कदे नहीं कर सकेगा। इत्थे यक्का तक्का विच उम्र लंघ जाएगी। पातशाह ने बचन कहे भाई ये वो मार्ग है जिथे एकदम फैसला लेना पैंदा यक लगत। गुरमत विच कुछ सवाल ऐसे ने, तुसी एग्जाम दिंदे हो बच्चे पढ़ते हैं, कुछ सवाल एग्जाम विच पेपर विच इदां दे आउंदे ने जिथे लिखना नहीं है कुछ भी। तुसी कहोगे वह सवाल कहड़ा है जिथे लिखना ही नहीं कुछ। कुछ सवाल पेपर विच एग्जाम विच इदां दे होणगे जिथे तुहाडे पेन नाल लिखना नहीं है, तुसी एक भी अक्षर लिखना नहीं,
पर एग्जाम है, पेपर है, प्रीख्या है, उहदे विच लिखना कुछ नहीं, सिर्फ टिक मार है, अखर नहीं कोई पाउणा, हाँ जां ना, हाँ जां ना, बस इन्ना ही सवाल है उहदे नंबर ने। इदां गुरमत विच वी इह सवाल आउंदे ने, जिथे सिखा तूं कुछ मोहरिओं आर्गूमेंट नहीं करना, जो गुर कहै सोई पल मानो, जो गुरु ने कहा बस उन्हें मान ले, हां या ना, मोरियों कोई सवाल नहीं, अगे तो कोई सवाल नहीं है मोरियों, वे नहीं जी ये किवें होएगा, जे मैं करा मैनू की मिलना है, ये दा कोई सवाल नहीं। जदों तुसी सवाल विच पै गए फेल हो जाओगे। सत साल भाई लैणा गुरु अंगद देव महाराज गुरु नानक साहब की शरण में श्री करतारपुर साहब रहे, हुण लंघा खुल गया, तुसी दर्शन जरूर करके आयो, उस धरती ते बड़ा कोई तुहानू महसूस होना है। साध संगत सत साल सेवा की, सवाल गुरु ने पाए जेड़े हाँ जां ना विच सी, मोहरे बोलना नहीं सी। श्री गुरु नानक देव महाराज कहिंदे ने, लैणे आ चादरां धोण वालियां सी बेटा, धो लियाणियां सी, मोहरिओं ये नहीं कहना महाराज अज ही धोतियां ने, अजे ही धोतियां सन, अजे गुरु ने शाम नूं कहा चादरां धोण वालियां सी बेटा, धो लियाणियां सी। अगों फिर पास कौन हुंदा जिहड़ा हथ जोड़ के कहिंदा जी सत वचन। चादरां चुक के धोण चले गए, बाबा बुढ़ा साहब ने कहा लैणा जी ये चादरां तां अजे अज ही धोतियां ने, तुसी धोतियां चादरां धोण चले गए हो। उस तरह के गुरु नानक साहब महाराज ने जिन्हां धोतियां चादरां तुहानूं धोण नूं कह दिता है, इन्हें श्री गुरु नानक साहब महाराज आ गए, कहेंगे बाबा बुढ़ा साहब की होया, कहते महाराज लैणे नूं चंगे कम लाया, जिहड़ियां चादरां धोतियां उहियो तुसी धोण नूं कह दिता है, उदां दा लैणा है जिहड़ा चुक के धोण भी तुर पे। हुण पातशाह ने प्रीख्या बड़ी बरीक कर दिती, पता की बोले, कहिंदे लैणे आ जे चादरां धोतियां होईयां सी बेटा तू दस देना सी कि धोतियां, इहदा मतलब गुरु नूं पता नहीं, इत्थे फेल हो जाओगे। इसका मतलब गुरु नूं नहीं पता कि चादरां धोतियां होईयां ने, नाले पढ़दे हो वह तो घट घट के अंतर की जानता है, वह तो सब कुछ जानता है, फिर आपां गुरु नूं अणजाण किवें समझ लांगे। पातशाह ने प्रीख्या बरीक कर दी, लैणे आ जे चादरां धोतियां सी तू दस देना सी धोतियां, दसना ही ते नहीं, बोलन लिखण वाला ही ते फेल होना है। हथ जोड़ के अखां भर लईयां, पातशाह जिहड़ियां चादरां मेरे गुरु नानक दी नज़र विच मैलियां होण, जिहड़ियां चादरां मेरे गुरु नानक दी नज़र विच धोण वालियां होण, मैं किवें कहदा धोतियां होईयां ने। पातशाह मैं किवें कहदा चादरां कल धोतियां ने, अज धोतियां ने, जिहड़ियां चादरां तुहाडी नज़र विच धोण वालियां ने, मैं किवें कहदा धोतियां होईयां ने। इहनूं कहिंदे ने जे को बुझै होवै सचिहार, सिक्खी बुझण दा विशा है। इत्थे हाँ जां ना टिक मार लिखना कुछ भी नहीं, इदां दे सवाल ने। बाबा अमरदास साहब नूं फिर गुरु अंगद देव महाराज बोले सेवा करो, महाराज सत वचन, झाड़ू चुक लो सत वचन, गागर ढोवोंगे महाराज सत वचन। 60-62 साल की उम्र में गागर पानी दी ढोंदे ने, हुण उस तो भी वड्डा काम। एक नुकता ध्यान नाल नोट करियो, थोड़ा जिहा वेस वधा के वेखो, बरीक है वाह, थोड़ा जिहा ध्यान नाल नुकता नोट करियो, आखो सतनाम श्री, फिर आखो सतनाम श्री, सिमरन ते सेवा दो चीज़ां ने। सिमरन तुहाडा इंडिविजुअल भगती है, कल्ले बह के कर सकदे हो, वाहिगुरू वाहिगुरू कहणा घर बह के करी जाओ, कल्ले बह के कर सकदे हो दुकान ते ऑफिस ते वाहिगुरू कहणा, भगती कल्लियां हो सकती है, सेव माफ करियो सिमरन भगती कल्लियां हो सकती है, जिथे मर्जी बह के कर लो, पर जदों सेवा की गल आएगी कल्लियां नहीं होएगी, सेवा में तुहाडा वाह किसी दूजे नाल पैणा है, सेवा करोगे वास्ता किसी दूजे नाल पैणा है, भांडे मांजोगे कोई लंगर छकेगा तो मांजोगे ना, वरताओगे भोजन छकेगा तो वरताओगे, तुहाडा संबंध किसी दूजे नाल होना है, इसलिए सेवा ते सिमरन दोवें काम औखे ने। साहब ने कहा सतगुर की सेवा गाखड़ी क्यों सिर दीजे आप गवाए, जदों सेवा करोगे उदों लोकां नाल संबंध है ते लोकां दीयां गल्लां भी सुननियां पैणगियां, तुहानूं सेवा करदे आ कोई टोक सकदा है,
कोई रोक सकता है? जे कोई मोहरों टोक दे वो तुहाडी प्रीख्या है। जे अग्गों बोल पे वे मैं तो 4 बजे का आया, मोहरे करके वेखो। कई बंदे कहते हैं असी 4 बजे आई दा, आप 11 बजे आकर रो पाउण लग पैंदे ने। जे तुसी उन्हां दीआं गल्लां ते नाराज हो गए, ये याद रखियो तुसी सेवा चों फेल हो जाओगे। सिखा तो सेवा भी करनी है पर आपा गुआ के करनी है। आपस को कर कश न जनावे, हर हर नाम हृदय सद त्यावे। जदों बाबा अमरदास साहब ने 12 साल गागर ढोई भांडे मांजे झाड़ू दिता, उदों लोकी पता की कहिंदे, बुढ़े वेरी न्याणिया ने घरों कढ दिता होना है, बुढ़े वेले बच्चिया ने घरों कढ दिता होना है, बुढ़े वेले हुण 2 रोटियां ले कुड़मां दे घर बैठे, बुढ़े वेले हुण वेखो 2 प्रशादियां ले कुड़मां दे घर रहिंदा है, झाड़ू फेरदा है, गागर ढोंदा है। लोकी गल्लां करदे ने पर साध संगत बाबा अमरदास पर्वत दी तरह अडोल रहे, डोले नहीं। इत्थे तुहानू कोई 4 दिन कह देना, तुहाडे बच्चियां नू कह दे वी तुहाडा बजुर्ग तां गुरद्वारे बड़िया रहिंदा है, वह तुहानू रोक देण टोक देण तुसीं हट जाओगे। तुहाडे बच्चे कह देण तुसीं हट जाओगे सेवा तो। बाबे अमरदास दे पुत्तां धीआं नू वी शायद लोक मेहणे मारदे होणगे, तुहाडा बापू कुड़मां दे घर गागर ढोंदा है, तुहाडा बापू गुरद्वारे सेवा करदा है, तुहाडा बापू 2 रोटियां ले कुड़मां दे घर बैठा है। दुनिया दीआं गल्लां सुनिया ने, पर्वत दी तरह अडोल रहे, डोले नहीं। ताइयों गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की बाणी पढ़ो, बाबा सत्ता बलवंड जी ने वडियाई दे के पता की कहा, कहिंदे चखड़ वाओ न डोलई पर्वत मेरान। हे गुरु अमरदास महाराज, तुसी मेर सुमेर पर्वत दी तरह, मेरान दा अर्थ है मेरू पर्वत, जिन्हों सुमेर पर्वत कही। पातशाह किन्ना भी झक्खड़ नेरी तूफान आ जाए, जिमें सुमेर पर्वत डोलदा नहीं, इदां गुरु अमरदास महाराज तुसी डोले नहीं। लोग तुहानू बहुत कुछ कहिंदे रहे, निथावां कहिंदे रहे, तुहानू कुड़मां दे घर 2 रोटियां ते पलन वाला कहिंदे रहे, पर पातशाह तुसी झक्खड़ विच भी डोले नहीं। दुनिया ने बहुत कुछ कहा, पातशाह तुसी झक्खड़ विच भी अडोल रहे। 12 साल चखड़ वाओ न डोलई पर्वत मेरान, 12 सालों बाद भी फिर किसी ने कह दिता, जदों कन्ना च आवाज पई ना, जुलाए दे घर वाली ने कहा, जी रहन दिओ अमरू निथामा होना है, बुढ़े वेले कुड़मां दे घर बैठे, 72 साल की उम्र हो गई है, कुड़मां दे घर बैठे, 72 साल तो उम्र टप गई है, कुड़मां दे घर बैठे। जदों आह गल सुनी ना, निथामा अमरू ही होना है, उदों अंदर चोट बज गई। अज 12 सालों बाद बाबा अमरदास बोले ने, कहिंदे चलिए मैं निथामा नहीं, 12 साल पहला निगुरा सी, अज तां मैं थां वाला हो गया, मैनू गुरु नानक ने अपने चरणा च थां देती है, हुण मैनू निथामा क्यों कहते हो, हुण ते मैं थां वाला हो गया, मैनू गुरु ने अपने चरणा च थां दे दिती है। जिन्हों गुरु चरणा च थां दे दे, उन्हों किसे चीज़ की तोट नहीं रहिंदी। राज ना चाहूँ, मुक्त ना चाहूँ, मन प्रीत चरण कमलारे, जिन्हों गुरु ने चरणा च थां देती, जिउंदियां जी, आपां मरन तो बाद मंगदे हां, जिउंदियां जी गुरु दे चरणा च थां मिल जाए। चलिए हुण तां मैं थां वाला हाँ, इन्नी गल कह के गागर चुकी, अखां विच हंजू सन, गुरु गुरु करदे वापस आ गए। उदे पता लगा जदों सूरज दे चढ़ा नाल जुलाए दे घर वाली सचमुच पागल हो गई, झली हो गई, कपड़े पहाड़ के गलियां विच घूमण लगी, सिर खलार लए, उन्हों जुलाए परिवारां पकड़िया। फिर जुलाए ने दस्या, अज इहदे कोल एक भुल होई है, इहने सेवा करन वाले बाबे अमरदास नूं निथामा कह दिता है, शायद उहीओ कुछ कह गया है, तां बाबे अमरदास नूं बुरा कहण करके, निंदिया करन करके ये चली हो गई है। साध संगत दो चीज़ां ने, निंदक दा रहिंदा कुछ नहीं, अरड़ावे बिल लावे निंदक, पातशाह कहिंदे बहुत दुखी हुंदा है निंदक बंदा, अर
ਕਿਚੜ ਹਵੇ ਬਿਲ ਹਵੇ ਨਿੰਦਕ, ਅਖੀਰ ਆਪਣਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਪਰ ਸ਼ਰਤ ਇੱਕ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਨਿੰਦਿਆ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹ ਕਵੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਨੇ ਵੇਖਣਾ, ਫਿਰ ਵੇਖੀ ਆਹ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ, ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਏਗਾ। ਜਿਹਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਂਤ ਰਵੇ, ਉਹ ਗੁਰੂ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਰੀ ਦੇ ਜਨ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ, ਹਰ ਜਨ ਰਾਮ ਨਾਮ ਗੁਣ ਗਾਵੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਿੰਦ ਕਰੇ ਹਰ ਜਨ ਕੀ ਆਪਣਾ ਗੁਣ ਨਾ ਗਵਾਵੇ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬੰਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਕਈ ਸਾਲ ਸਮਾਗਮ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਕੈਂਪ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਲੰਗਰ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਲੰਗਰ ਲਾਉਣਾ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਕਰਤਾ, ਕੈਂਪ ਲਾਉਣੇ ਬੰਦ ਕਰਤੇ, ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਛੱਡੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਲੋਕ ਕਦਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਲੋਕ ਕਦਰ ਕਰਨ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਕਦਰ ਕਰਨ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਲੰਗਰ ਲਾਉਣਾ, ਜੇ ਲੋਕ ਕਦਰ ਨਾ ਕਰਨ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਇਹ ਆਪਣੀ ਮੱਤ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋਗੇ ਉਹ ਲੋਕ ਕਦਰ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਛੱਡੋ, ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੀ ਨਿੰਦਿਆ ਵੀ ਕਰਨ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਵੀ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡੋਗੇ, ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੀ ਨਿੰਦਿਆ ਵੀ ਕਰਨ ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡੋਗੇ। ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ 12 ਸਾਲ ਗੱਗ ਢੋਂਦੇ ਰਹੇ, ਝਾੜੂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਲੋਕਾਂ ਬੜੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕੀਤੀ ਪਰ ਪਰਬਤ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜੇ ਰਹੇ, ਝੱਖੜ ਵਾਓ ਨਾ ਡੋਲੇ। ਕਾਹਦਾ ਝੱਖੜ? ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਦਾ। ਪਰਬਤ ਮੇ ਰਹਾਣ, ਜਿੱਦਣ 12 ਸਾਲ ਅਡੋਲ ਰਹੇ ਉਦਣ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ। ਉਹ ਜੁਲਾਹੇ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਜੁਲਾਹੇ ਪਕੜ ਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਗੱਗ ਢੋਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੜਮ ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ, ਅੱਜ ਇਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕੁਝ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਤਾਂ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ। ਸੱਦਿਆ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਆਹ ਜੁਲਾਹੇ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ, ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਬਾਬਾ ਜੀ? ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਬਸ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਭਰ ਲਈਆਂ, ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੁੱਢੇ ਵੇਰੀ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅੱਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਅੱਗੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਿਥਾਵਾਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਿਹਾ ਚੱਲੀਏ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਥਾਂ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਬੋਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕੁਝ ਕਿਹਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਨ 'ਚ ਹੀ ਆਇਆ, ਚੱਲੀਏ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਥਾਂ ਵਾਲਾ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਿਥਾਵਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ? ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਬੋਲੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਰਸਨਾ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਵਸ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਸੰਜੀਦਗੀ ਨਾਲ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਪ੍ਰਭ ਜੀ ਵਸੈ ਸਾਧ ਕੀ ਰਸਨਾ, ਰੱਬ ਤੁਹਾਡੀ ਰਸਨਾ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ। ਕਬੀਰ ਮੇਰੀ ਸਿਮਰਨੀ ਰਸਨਾ ਉੱਪਰ ਰਾਮ, ਆਦਿ ਜੁਗਾਦੀ ਸਗਲ ਭਗਤ ਤਾਕੋ ਸੁਖ ਵਿਸਰਾਮ। ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪਦਿਆਂ ਗੁਰੂ ਬਹਿ ਗਏ, ਉਹ ਜੋ ਕਹਿ ਦੇਣ ਉਹ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਜੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਕਹਿ। ਮੈਂ ਐਸੇ ਵੇਖੇ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਾਧੂ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਗੁਰੂ ਬਹਿ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਬਸ ਫਿਰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਬਦਲਣੇ ਪੈ ਗਏ। ਮੇਰੀ ਬੰਦੀ ਭਗਤ ਛਡਾਵੇ, ਬੰਦੇ ਭਗਤ ਨਾ ਛੁੱਟੇ ਮੋਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਸਨਾ 'ਤੇ ਰੱਬ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ, ਬਾਬੇ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾ ਕੇ ਲਿਆਓ, ਆਹ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਪੁਸ਼ਾਕ ਲੈ ਜਾਓ, ਬਾਬਾ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਹਿਨਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਜਿਹੜੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬੰਦਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਸੁਣਿਓ, ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਲਾਈਵ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਵਿੱਦਿਆ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਗਿਆਨ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਅਕੈਡਮਿਕ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੈ, ਸੰਸਾਰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਜੀ ਨਹੀਂ ਸਾਇੰਸ ਨਾਲ ਵਿਗਿਆਨ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇਗੀ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿਰਫ ਵਡਿਆਈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਵਿਆਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਬੱਚਾ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਹੋਵੇ
छेवीं सत्तवीं क्लास के बच्चे मैं इंटैलीजेंट वेखे ने एक पल में सा संगत वो कंप्यूटर खोल के रख देंगे ने तो मोबाइल कंप्यूटर दियाँ ऐप नहीं पता लगन गियाँ निके जे बच्चे मोबाइल पकड़ा दो वह खोल दिंदा निके जे बच्चे तुसी को प्रिंट कढ़ना है वह कढ़ दिंदा तुसी वड्डे वड्डे आपां पढ़े लिखे आपां नहीं कढ़ सकते छोटे जे बच्चे भावें लख ज्ञान होवे अकैडमिक एजुकेशन होवे पढ़िया होवे पर माफ करियो 18 साल तो उम्र घट है उन्हें किसी जॉब पर नहीं रखा जा सकता रखा दोगे भी जी पढ़िया बहुत है एक बच्चे गड्डी वधिया चलानी आती है गवर्नमेंट कहती है 18 साल तो उम्र घट है लाइसेंस नहीं बनना अकल भावें है उम्र 18 साल चाहिए है 18 साल तो पहला कोई जॉब पर नहीं 18 साल तो पहला उसकी ब्याह शादी करनी कानूनी जुर्म है 18 साल तो पहला उसका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं 18 साल तो पहला वोट का अधिकार नहीं हुण गुरु की व्याख्या ज्ञान नाल किवें कर लोगे ये मेरे गुरु नानक का घर है माफ करियो इत्थे 5 साल की उम्र का भी धन गुरु हरकृष्ण साहब महाराज गुरु ने 5 साल की उम्र 5 साल की उम्र भी जो तू हाँ जुगत साए सह काया फिर पलटी है गुरु हरकृष्ण साहब गुरु ने ते 60 साल की उम्र हो जाए बंदा रिटायर है जी बुढ़ा हो गया कहिंदे 70 साल का हो जाए गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी ने कहा मनमुखल 70 का मतहीन 80 का व्यवहार ना पावे 70 साल की उम्र हो जाए तुसी अपने ते लागू करो ये याद रखियो विचार कर लियो तुसी लख मेहनत करके घर बनाया बिजनेस खड़ा किया है करोड़ों का किया होना पढ़े लिखे होवोगे 70 साल के हो गए तो औलाद ने कह लग पैना तुहानू नहीं पता मम्मा तुसी चुप रहो पापा तुहानू नहीं पता डैडी तुसी चुप रहा करो तुहानू नहीं पता किनू नहीं पता जिन्हें करोड़ों का कारोबार बनाया 70 साल की उम्र च उन्हूं कहणगे तुहानू नहीं पता 70 का मतहीन 80 साल का हो जाए तो तुहानू पैलस च लै जाणगे किसी विआह शादी च कहना तुसी की कर रहे घर रहो असी तो हुणे गए हुणे आए तुहानू लैके नहीं जाणा आपां नूं किसी ने नहीं लैके जाणा यह दुनिया का ज्ञान है इत्थे 70 का मतहीन है पर मेरे गुरु दे घर दी हुण की वड्याई करोगे इत्थे 60 साल की उम्र विच बाबा अमरदास सिख बनन आए ने 12 साल गगड़ ढोई सेवा कीती और 72 साल की उम्र विच गुरु अमरदास गुरु बने 72 साल की उम्र च जो लोग कहिंदे मतहीण है 72 साल की उम्र विच गुरु अमरदास महाराज गुरता गद्दी ते बैठे 72 साल की उम्र विच गुरु अंगद साहब महाराज ने कहा बाबा अमरदास जेदा कोई मान नहीं तू मान बनेगा जेदी कोई तिर नहीं तू तिर बनेगा जेदी कोई ओट नहीं तू ओट बनेगा जेदा कोई आसरा नहीं तू आसरा बनेगा न्योटियां दी ओट ने गत्तियां दी गत गुरु अमरदास ने पत्तियां दी पत गुरु अमरदास ने थामियां दे थां गुरु अमरदास ने आसरियां दे आसरे गुरु अमरदास इन्नियां बख्शिश 72 साल की उम्र विच गुरु बने और दुनिया हाथ जोड़ के कहन लग पई धन गुरु अमरदास धन गुरु अमरदास आप नारायण कलातहार जग में परवरियो निरंकार आकार ज्योत जग मंडल करियो पट साहबाना कहा बसंत की रुत विच फुल खिड़ जान गिनने औखे ने पर किसी टैक्नीक नाल गिने जा सकते ने सागर दियां लहरां गिणियां जा सकदियां ने मीह पैंदा होवे आसमान दियां किणियां गिणियां जा सकदियां ने अज विज्ञान खगोल भूगोल विज्ञान वाले गिण लैंदे ने भी किन्ने सेंटीमीटर मीह पिया जी इत्थे बारिश किन्नी होई है किणियां गिणियां जा सकदियां ने बसंत दे रुत विच फुल गिणे जा सकदे ने सागर दियां लहरां गिणियां जा सकदियां पर धन गुरु अमरदास साहिब तुहाडे गुण गिणे नहीं जा सकदे उदों दुनिया हथ जोड़ के कहिंदी कन हर बूंद वसो रोमावल कुसुम बसंत गनंत न आवे रब सस किरण उदर सागर को पढ़िया करो जिन्होंने बाणी याद है सहज पाठ करिया करो जीवन सफल होएगा जिंदगी विच एक बार उस गुरु दे दर्शन करिए जिन्हों गुरु कहिंदे जिन्हों अंतम वेले अरदास करके कहना ना महाराज
ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਥਾਂ ਦਿਓ, ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ, ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਆਰੰਭ ਕਰੋ ਇੱਕੋ ਓਅੰਕਾਰ ਤੋਂ 18-10-20 ਤੱਕ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ, ਦੋ ਦੋ ਸ਼ਬਦ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ, ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੇ 4 ਅੰਗ ਵੀ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਭੋਗ ਪੈ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਚਨ ਕਹੇ, ਪਟ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਨ ਬੋਲੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਗਿਣੇ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਪੜ੍ਹੋ, ਕੁਸੁਮ ਬਸੰਤ ਗਨੰਤ ਨਿਆਵੇ, ਰੁਦਰ ਧਿਆਨ ਗਿਆਨ ਸਤਿਗੁਰ ਕੇ, ਕਵਜਨ ਭਲ ਉਹਨੇ ਜੋਗਾਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ। ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਝੱਖੜ ਵਾਹੋ ਨਾ ਡੋਲੇ, ਪਰਬਤ ਮਹਿਰਾਨ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਛੱਡੀ ਨਹੀਂ, ਸੁਮੇਰ ਪਰਬਤ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਡੋਲ ਰਹੇ। ਜਿੱਦਣ ਸੇਵਾ ਸਫਲ ਹੋ ਗਈ ਉੱਦਣ ਦੁਨੀਆਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਗਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਪੜ੍ਹੋ ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣਿਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ ਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ ਆਵੇ, ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ। ਫਿਰ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਮਾਣ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਬਣੇ। ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਥਾਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਬਣੇ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਗੋਇੰਦਵਾਲ, ਗੋਬਿੰਦਪੁਰੀ, ਜਮਸਲ, ਸਲਨ ਤੀਰ ਵਿਪਾਸ ਬਣਾਇਓ। ਵਿਪਾਸਾ ਦੇ ਕੰਢੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਨਗਰ ਸਾਜਿਆ, ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਕਿਸੇ ਮਾਈ ਦੇ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ, ਬਿਰਲਾਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਿੱਟ ਰਹੀ ਹੈ, ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਵਹਿਣ ਪਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਭਰੇ ਬੋਲਾਂ 'ਚ ਕੌਣ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ? ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਪਤਾ ਕਰਦਾ, ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨੇ ਦੁੱਖ ਭਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਰੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ? ਭਾਈ ਵੱਲੋਂ ਵੇਖੋ, ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀਤਾ, ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਮਾਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਪਿੱਟ ਰਹੀ ਹੈ, ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਬਿਰਲਾਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਉਹ ਬੁਖਾਰ ਨਾਲ ਤਈਏ ਤਾਪ ਨਾਲ ਮਰ ਗਿਆ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਬਹੁਤ ਵਿਰਾਗ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠਿਆ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਨਾਰਾਇਣ ਕਲਾ ਧਾਰ ਜਗਵੇਂ ਪਰ ਵਰਿਓ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਨਿਕਲਿਆ ਇਹ ਵਿਖਾਰ, ਉਸ ਮਾਈ 'ਤੇ ਤਰਸ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ, ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਦਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ ਮਰੇਗਾ। ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਹੈ,
साड़ी अखां दे सामने किसे महान दा जवान पुत नहीं जाना चाहिए। और पातशाह ने बख्शिश की, कहने लियाओ भाई तेईये नूं तां पहलां इत्थे बन्नीए। हुण देखो गुरमत विच कई गल्लां लोग कहिंदे जी असीं मनदे ही नहीं। अज वह स्थान बनया हुआ है गोइंदवाल साहब जाओ जिथे गुरद्वारा चौहारा साहब है, वह कमरा निश्चित किया है। सामने एक रूम है, वह कमरे उत्ते लिखा हुआ है इस स्थान पर श्री गुरु अर्जुन देव महाराज जी का प्रकाश होया। वो बिल्कुल सामने कमरा है, उत्थे लिखा इत्थे तेईया ताप गुरु अमरदास महाराज ने मौत रूप में बन के रखा। भाव साढ़े नगर में किसी को तेईया ताप नहीं चढ़ेगा। बड़ा भयानक पाप से, हुण तां टैसट आ गए ने, मैडिकल साइंस है, पता लग जांदा है। और इस तरह का बुखार है जिन्हों तुसीं साह संगत यकदम रोकोगे, डॉक्टर नूं पुछ लिओ वो बच्चे दे शरीर च ता उम्र डिफेक्ट रह सकदा है, उन्हों फिर डॉक्टर कहिंदे ने वी इहनूं नाल दी नाल असीं दवाई देनी, बुखार चढ़ना उतर जाना, बुखार चढ़ना उतरना। 72 घंटे वो बुखार चलता है अज भी, और जे 72 घंटों बाद ना उतरे वो शरीर वास्ते बच्चे लिए घातक हो सकता है। अज भी डॉक्टर मेडिकल साइंस तो पुछो इदां दा एक वायरल बुखार है जिहड़ा वो 72 घंटे तक डॉक्टर की वेट करते हैं, वे चढ़ता है उतर जाता है, दवाई देंगे उतर जाना फिर चढ़ जाना। हुण इहनूं बहम भरम विच ना लैके जाए। मैं बहुत परिवार ऐसे वेखे जिन्होंने कहा भावना नाल ते विश्वास नाल जायो ते ये बुखार जिहड़ा गुरु अगे अरदास करियो, गुरु दे कोल जांदिआं तुसीं कंचन वर्गे नरोए हो जाओगे। पातशाह ने लिख के दिता है गुरु का शब्द तन ते मन दोवां ते असर करदा है। आ जिन्हां नूं टाइफाइड है साल में एक बार देखियो, मार्च सितंबर में जदों वैदर चेंज हुंदा है चढ़दा है उन्हां लोकां नूं, लगदा इंजैक्शन लगदा है हर साल उन्हां नूं, मार्च अप्रैल में इंजैक्शन लवाउणा पैंदा है जिन्हां नूं टाइफाइड है ब्लड च। पर गुरु दे दर उत्ते वडियाई है, तुसीं पूरे विश्वास नाल जाओ, भरोसा होना चाहिए। तो सात संगत लिख के दिता है सिमरो सिमर सिमर सुख पावो कल कलेश तन, एवें थोड़ी लिख के दिता है ताती वाओ ना लगई पार ब्रह्म शरणाई चौगिरद हमारे रामकार दुख लगे ना भाई। पर गुरु ने एक शर्त रखी है, गुरु रामदास महाराज जी के कीर्तनी आ गए ने जदों आरती की चौंकी हर रोज़ एवरीडे समाप्त होंगी ने दरबार साहब, उतों लाइव भी उत्थे बंद करते ने शाम को, हम टाइम रखे चलो वो जदों चौंकी समाप्त होनी है एवरी डे वो शब्द गुरु दे कीर्तनीए गुरु रामदास महाराज जी गोद विच पढ़ते हैं। सानू समझाउण वास्ते पक्का किया गया है सौण लग्यां रोज सिक्खा पढ़ लिया कर थिर कर वैसो हर जन प्यारे, ताती वाह ना लगे ही हो सकता है पर कदों होना है जदों थिर कर वैसो हर जन प्यारे सतगुर तुमरे। तू स्थिर रह, विश्वास रख, एक गुरु ते भरोसा रखी ते जे तू थिर ना ना होया फिर गुरु की कोई जिम्मेवारी नहीं। एक हाथ में दसम पिता का कड़ा भी पाया, दूजे हाथ में किसी का धागा भी बन्ने, हुण गुरु की करे, तैनू गुरु ते विश्वास ही नहीं है। एक हाथ में दसम पातशाह का कड़ा भी पहनदा, दूजा हथ किसी विखा के भी आया, मैनू वेख्यो जी गंढ मूल मंगलीक शनिवार ऐतवार तू दूजे हथ दिखा भी है फिर दस गुरु तेरा विश्वास किवें करे। ये तो गुरु ने लिख के दिता है अपनी प्रतीत आप ही खोवे, तू विश्वास आपे गुआया, गुरु ने बांह पकड़ लेनी सी पर तू बांह किसी होर नू फड़ाई है। एक गुरु ते विश्वास रखियो, मेरा विश्वास है जिदन गुरु ते विश्वास रख के तुर पोंगे गुरु वो कुछ करके दिखा देंदा है। जिन्हों मेडिकल साइंस कहती है इम्पोसीबल हो नहीं सकता, गुरु वो कर देंदा है। जल ते थल कर थल ते कुआं, कूप ते मेर करावे धरती ते आकाश चढ़ावे चढ़े आकाश करावे, पर शर्त है कि थिर कर वैसो हर जन प्यारे सतगुर तुमरे काज सवारे। गुरु सवारेगा तेरे काज। 13-14 साल गुजर गए, वो माई दे औलाद ना हुई बड़े भटके, जिथे किसी ने कहा फिर डॉक्टर दवाइया भी चलो अजकल बनिया ने, वो कह रही भाई साहब बड़िया दवाइया खा के इंजैक्शन लवा लवा के शरीर रोगी हो गया, डॉक्टर दवाइया नाल शरीर उल्टा रोगी हो गया,
नहीं औलाद होई फिर होर गल्लां दी घर च फ्रैक्शन पैदा होण लग पे। मैं उन्होंने अदब नाल कहा सारे थावां ते घूम के वेख लिया टीके दवाइया लैके तुसीं वेख लैने आ जिहड़ियां मैडिकल साइंस नकली ट्यूबां रखदा चलो ठीक है संसार इदां ही चलना है। जे तुहाडा कार्ज कितों नहीं ना बनिया जिहदी किते ना सुनी जावे उहनूं थां गुरु रामदास साहिब दे चरणां च मिलदा है। जिहदी किते वी ना सुनी जावे वह विश्वास नाल जावे गुरु रामदास साहिब दे घरों खाली नहीं आउंदा। हर सिख जे तुसीं नितनेमी हो सवेरे शाम दो वार पढ़ोगे हर गुरद्वारे विच दो वार पढ़िया जांदा है। इह एवें नहीं है इह सच्चाई है बाणी कल्ला ज्ञान अखर नहीं बाणी रब है। दो वार हर रोज़ तुसीं पढ़दे हो साचे साहिबा क्या ना ही कर तेरे घर तां तेरे सब कुछ है सब कुछ है साढ़े मंगण विच कमी है। मैं उन्होंने कहा जाओ गुरु रामदास महाराज चले गए। उन्हें तीन दिन दोवे जने ने सेवा की फोन फून बंद कईयों तो सेवा करन दी जोगत नहीं आती दोष गुरु का थोड़ी है तुहाडे फोने बजी जाते हैं सेवा च तुहाडा ध्यान उधर रहिंदा है तुहानू संसार नालों कनैक्शन थोड़ा तोड़ के रब नाल जोड़ना पैंदा एवें नहीं जुड़ना। तुहाडे घर विच बच्चा चंगी महंगी पढ़ाई मैडिकल की करता होवे कदे तुसी घर विच आवाज़ नहीं करते टैलीविजन उच्चा नहीं लाते क्यों बच्चा पढ़ रहा है ध्यान एकाग्र चाहिए रब को मंगना कितने एवें ही है भी उदे जाके कह। उन्हीं तीन दिन सब कुछ फोन वगैरह बंद दोवें जिया ने रज के सेवा की पातशाह का प्रकाश पुरब से जिदन आना सी उन्हें दोवें जिया रो के गुरु रामदास महाराज ने कहा दाता तेरे घरों कोई खाली नहीं गया साढ़े उत्ते भी तरस कृपा करो। वो कहिंदे भाई साहब जी जिथे दुख भंजनी वेर का थड़ा बनया ना जिहदा नाम 68 तीरथ है उत्थे बह के मैं सुखमनी साहब का पाठ किया। कहिंदे भाई साहब जी बेरी तो ना हवा वगी जां कोई सिंह आया उन्हें पिछों कई बार बेर तोड़दे ने उही तां कहिंदी पत्ते झड़े तां कहिंदी तीन पत्ते मेरे गुटके ते डिग पए सुखमनी साहब दे मैं उह तिन्ने चुक लए इहनूं वहम भरम च ना लिओ उहने पत्ते रख लए सुखमनी साहब दा पाठ पूरा होया उहने खा लिया गुरु की भावना है विश्वास हुंदा है। कहिंदी शुकराना करन जदों असीं वापस आना सी लास्ट टाइम फिर मत्था टेकन दरबार साहब गए पातशाह का प्रकाश पुर फुलां नाल परिक्रमा सजी हुई दर्शनी ड्योड़ी तो अंदर तक गुलाब के फुल एक फुल उपरों डिगया संगत भावना नाल चुकन लग पई तीन पत्तियां मेरे हाथ भी आ गई तीन पत्ते वेरी दे सी तिने पत्तियां गुलाब दियां हाथ आईया मेरे अंदर विश्वास बन गया गुरु रामदास महाराज जरूर तुहाडा कोई संकेत है। अंदर जाके शुकराना करके अखां भर के कहा तुहाडी धी मंगण आई है हुण झोली खाली ना धोरियो प्यो दे घरों कदे धियां खाली नहीं जांदियां अरदास विश्वास नाल करके आई ते साध संगत जिहनूं डॉक्टर कहिंदे सी हो नहीं सकदा इंपोसीबल है तुसीं हैरान होवोंगे डेढ़ महीने बाद उन्हां दी प्रैगनेंसी रिपोर्ट जिहड़ी उह पॉजिटिव आ गई। फिर ढाई तीन महीने डॉक्टर को चार जाते रहे जदों बच्चा चार पाँच महीने का हो गया उदों डॉक्टर ने दोवें मियाँ बीबी नूं सद के कहा तुहाडा केस विगड़ गया अबॉर्शन करा लो। उन्हें कहा क्यों ये किवें हो सकता इन्ने सालों बाद गोद भरी होवे तुसीं कहिंदे अबॉर्शन क्यों डॉक्टर साहब वह कहिंदा केस विगड़ गया। वह माई ने रो के कहा डॉक्टर साहब असीं नहीं इदां कराउणा। उन्हें कहा फिर जा बच्चा बचेगा जा फिर तू बचेगी। वो कहती मैं रो के कहा नहीं इदा भी नहीं हो सकता जे मेरे पिता गुरु रामदास महाराज ने गोद भरी है जिन्हें दिता है वह फिर पूरा सिरे भी चढ़ाएगा ए नहीं हो सकता वे अद विचकार रह जाए एक मर जाए एक बच जाए इदा नहीं होना। ये किसी डॉक्टर का कोई किया हुआ कार्ज नहीं है मेरे गुरु समर्थ गुरु का कार्ज है जिड़े गुरु नूं कहिंदा समर्थ गुरु सिर हथ धरे हो उस गुरु ने किया उहदी कृपा हुई है ए नहीं हो सकता। कहिंदे डॉक्टर ने स्कैन मोहरे रखती स्कैन मोहरे रख के अल्ट्रासाउंड उन्हें पता की क्या कहिंदा कॉम्प्लीकेटेड केस इसलिए बन गया है पहले तुहानू कमजोरी सी हुण रब की कृपा तो हो गई है पर मैं की कर सकदा है तुहाडे गर्भ के अंदर तीन बच्चे पल रहे हैं। सास संगत तुसीं हैरान होवोगे वो ट्रीटमेंट तो डॉक्टर का लेंदे रहे ने पूरी केयर रखी है
हर रोज़ सुखमनी साहब का जाप जिनी देर उत्तों तो बह के होया बह के करती रही, जिनी देर फिर खलो के पाठ होया उन्हें खलो के किया है, तुसी हैरान होवोगे पूरे साढ़े नौ महीनों बाद पांच सत्त दिन नौ महीने तो उपर वो तीन बच्चों का जन्म होया। अज माँ भी तंदुरुस्त है, तीन बच्चे भी तंदुरुस्त है। वो जॉब करती है बीबी, अज माँ भी तंदुरुस्त है, तीन दे तीन बच्चे भी तंदुरुस्त ने। यह गुरु का दर है भाई, इहदी व्याख्या नहीं सिर्फ वड्याई हो सकती है। आओ गुरु के प्यार विच वड्याई करिए। कल भी आपां फिर इस तरह जुड़ना है, एक बार सारे मिल के प्यार नाल गुरु की वड्याई विच कहिए, ऐसे गुर को बल बल जाइए, आप मुकत मोहे तारे।